बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं MZ ऑटोज़ रिपेयर। आज की हमारी वीडियो एक प्रियस 1500 सीसी गाड़ी पर है। इस गाड़ी में फ़ॉल्ट ये है कि ये गाड़ी इंजन ऑयल कम करती है। तो एक तो हम इस गाड़ी का जो है वो ट्रीटमेंट करेंगे, मेंटेनेंस करेंगे इस गाड़ी की, और दूसरा जो है वो दोस्तों को जो है वो एक गलत फ़हमी है जो काम हम करने लगे हैं, तो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि दोस्तों की जो है वो गलत फ़हमी जो है वो भी दूर हो जाए। तो इसकी जनाब जो है वो मेंटेनेंस ये होगी कि इस गाड़ी का जनाब हम करने लगे हैं इंजन फ्लश। सबसे पहले इस गाड़ी के इंजन की अंदर से कंडीशन देखें कि इसके इंजन के अंदर जो है ये कितनी ज़्यादा, देखें एक स्लज टाइप, एक गारा टाइप इंजन के अंदर बना हुआ है इस गाड़ी के लुब्रिकेशन सिस्टम में, जहाँ पे इंजन ऑयल चलता है। ठीक है जी। तो इस गाड़ी का जो है वो ज़ाहिर है ये कंडीशन जो है, मिसाल के तौर पर इंजन ऑयल कम करना तब करती है गाड़ी, या तो गाड़ी का इंजन ऑयल लीक हो, या फिर जो है वो गाड़ी का जो है वो ऑयल 2 नंबर हो, या फिर गाड़ी का इंजन जो है वो कमज़ोर हो। ये गाड़ी जो है इसके नीचे लीकेज है लेकिन बहुत कम है, कोई 1-2 ड्रॉप जो हैं वो सिर्फ गिरते हैं। वो भी जो है वो फ्लाई व्हील बैक, या जिसको मेन सील कहते हैं ना, जो इंजन और गियर के सेंटर में होती है, वो इसकी बड़ी सील लीक है। वो चूँकि इंजन जो है वो बाहर निकालना पड़ता है सील डालने के लिए, तो इसलिए जो है वो एक लंबा प्रोसीजर है, वो अभी जो है वो गाड़ी वाले भाई साहब नहीं करवाना चाह रहे, तो उसको फ़िलहाल हम छोड़ देते हैं। और उसके बाद जो है ऑयल जो है वो भी अच्छी दुकान से ले रहे हैं, उसमें कोई शक नहीं है। तो तीसरा जो है फिर इसका मतलब है कि ज़ाहिर है इस गाड़ी का इंजन डाउन है। अब जो है वो इंजन ऑयल की कंडीशन आपने चेक कर ली है, ज़ाहिर है इसका ऑयल जो है वो साथ साथ पूरा करते रहे हैं, और ये अच्छी बात है। अगर आपकी गाड़ी इंजन ऑयल कम करती है तो उसका ऑयल पूरा रखना चाहिए। ऑयल खैर वो पूरा करते रहे हैं, गाड़ी का अभी भी ऑयल पूरा है, ज़ाहिर है कम कम करती थी तो पूरा करते रहे। लेकिन इसमें हमने एक चीज़ नोट की है, क्योंकि गाड़ी की हिस्ट्री पूछी है, तो जो इसमें इंजन ऑयल यूज़ किया जा रहा था उसका API सही नहीं था। ठीक है जी, ग्रेड 20-50 यूज़ कर रहे थे लेकिन API सही नहीं था। ये भी मैं आपको डिटेल से बताता हूँ कि क्या है। तो इसका जो है वो हमने गाड़ी का इंजन ऑयल खोला नहीं है, इसके अंदर ही जो है हम ये वाला लिक्विड डालने लगे हैं। इसको इंजन फ्लश भी कहते हैं, मोटर फ्लश भी कहते हैं, हर कंपनी जो है वो एक अपना नाम रखती है। इसकी क्वांटिटी मिकदार जो होती है तकरीबन 443, यानी समझ लें कि आधा लीटर के करीब करीब, या आधा लीटर आप कह सकते हैं कि है। इस गाड़ी का इंजन ऑयल भी पूरा है, ऊपर से हमने ये डाल दिया, तो समझ लें कि जैसे ऑयल का लेवल थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है, कोई बात नहीं, मसला नहीं है। तो ये डालने के बाद हमने गाड़ी का इंजन जो है वो स्टार्ट कर देना है। तकरीबन 15 से 20 मिनट, तकरीबन 20 मिनट जो है वो हम इस गाड़ी को थोड़ा थोड़ा एक्सीलेटर दे के रखेंगे, क्योंकि हाइब्रिड गाड़ी है, इसका इंजन ऑटोमेटिक बंद हो जाता है, इसलिए एक बच्चा अंदर बैठेगा, वो गाड़ी का इंजन स्टार्ट रखेगा, उसको एक्सीलेटर दे के रखेगा तो इंजन स्टार्ट रहेगा। ये इसके अंदर डाल के गाड़ी हमने स्टार्ट कर दी। तब तक जो है वो मैं आपको बताता हूँ कि इसका काम क्या है। जैसा कि ये देखें, कुछ दोस्तों को एक गलत फहमी थी, मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी, वो वीडियो बहुत सारे दोस्तों ने पसंद की अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसमें कुछ दोस्तों का ख्याल ये था कि शायद ये चीज़ डालने से गाड़ी का इंजन जो है वो बिल्कुल ऑयल कम करना बंद कर देता है, कि गाड़ी का समझ लें कि इंजन ओवरऑल हो गया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अब ये गाड़ी है, ये समझ लें कि जब 3000 चलती थी तो ऑयल कम कर जाती थी, मिसाल के तौर पर 1 लीटर। अब उसके पीछे वजह ये है, इसकी लीकेज को छोड़ दें, वो ना होने के बराबर है। ऑयल भी ठीक है, अच्छी दुकान से ले रहे हैं, लेकिन इसमें एक तो सबसे पहले गाड़ी का इंजन जो है वो डाउन है। दूसरा, इस गाड़ी के अंदर ग्रेड ठीक यूज़ हो रहा था लेकिन API जो है वो गलत था। API क्या होता है वो भी मैं आगे चल के आपको बताता हूँ। ठीक है, अब इस चीज़ ने करना क्या होता है कि जैसा कि ये अपने नाम से वाज़ह है, इंजन फ्लश या मोटर फ्लश, मतलब कि इसने किसी चीज़ को फ्लश करना होता है। किस चीज़ को? गाड़ी के लुब्रिकेशन सिस्टम को, जहाँ पे इंजन ऑयल चलता है। मिसाल के तौर पर जो है वो रिंग ग्रूव्स हो गए, जो पिस्टन की साइड पे झरियाँ होती है जिनके अंदर रिंग्स होते हैं। अक्सर औकात हमारे सामने ये केसेस आया है कि बंदे ने इंजन चेंज करवाया, महीने डेढ़ बाद धुआं दे गया। जब उस इंजन को खोला तो क्या हुआ कि जो रिंग ग्रूव्स हैं, पिस्टन के ऊपर बनी हुई झरियाँ, रिंग की झरियाँ, और रिंग उनके अंदर स्टक हो चुके होते हैं स्लज की वजह से, जैसे कि इस गाड़ी के अंदर स्लज बनी हुई थी। ठीक है जी, सिर्फ उस गाड़ी के रिंग चेंज किए, वाल सील वगैरह डाली, और इंजन जो है वो उस सेम साइज़ के रिंग डालते हैं और गाड़ी जो है वो धुआं देना
छोड़ देती है। तो इसने जनाब जो है रिंग ग्रूव्स वगैरह जो होते हैं उनकी झरियों के अंदर से मैल कुचैल निकालनी होती है। जो ऑयल पैसेज होते हैं जहाँ से बारीक सुराखों से इंजन ऑयल गुजरता है उनकी मैल कुचैल साफ़ करनी है। जैसा कि इस इंजन के अंदर जनाब VVTi होता है, केम के साथ लगी एक बड़ी पुली होती है जिसके ऊपर चेन चलती है। VVTi के ब्लेड्स वगैरह साफ़ करने होते हैं। पिस्टन के अंदर बारीक सुराख होते हैं, जो ऑयल रिंग, जो सबसे नीचे वाले रिंग होते हैं ऑयल के रिंग, उनके अंदर सुराख होते हैं जाली के पीछे। वो सुराख मोस्टली बंद हो जाते हैं जब इस तरह की स्लज बनती है। उन सुराखों को खोलना होता है। इसका जो स्ट्रेनर होता है सबसे नीचे चैम्बर के अंदर जहाँ से इंजन ऑयल सक करता है ऑयल पंप, वहाँ की जो है वो गंदगी वगैरह साफ़ करनी होती है। और सारा जो है वो कचरा वगैरह जनाब इसने मैल कुचैल साफ़ कर देनी होती है। ठीक है, उसका रिज़ल्ट ये निकलता है कि सबसे पहले तो आपकी गाड़ी का लुब्रिकेशन सिस्टम जो है वो फ्लश हो गया। जब वो फ्लश होता है तो गाड़ी के इंजन का एक साउंड बहुत अच्छा हो जाता है, जो कि लुब्रिकेशन प्रॉपर ना होने की वजह से जो है वो एक साउंड आउट हुआ होता है। उसके बाद इसकी मैल कुचैल साफ़ हो जाती है, इंजन का साउंड बेहतर होता है। और होता यह है कि मिसाल के तौर पर ये गाड़ी अगर 3000 चलने पे 1 लीटर इंजन ऑयल कम कर रही थी, तो ये काम करने से समझ लें कि आपकी गाड़ी जो है वो तकरीबन आधा लीटर इंजन ऑयल कम करेगी ज़रूर, क्योंकि 2 पार्ट्स जो हैं वो उनके अंदर टेयर एंड वेयर आ चुकी हुई है। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका इंजन ऑयल खोला है तो इसके अंदर ये देखिए कितनी मैल कुचैल है, जबकि आपको पहले ऊपर से हमने चेक करवाया था तो ऑयल साफ़ था, लेकिन जब खोला है तो ये देखें इस तरीके से जो है वो सारी मैल कुचैल इसने बाहर निकाल दी है। ठीक है, ये डालने से ऐसा नहीं होता कि जनाब आपने डाल दिया तो उसके जो हैं वो रिंग उसके अंदर समझ लें कि प्रॉपर हो गए या नहीं, क्योंकि जब लोहे के 2 पार्ट्स उनके अंदर टियर एंड वेयर घिसाव आ चुका हुआ है तो वो कवर नहीं हो सकता। हाँ, उसके लिए कुछ और केमिकल्स आते हैं, उस पर जो है वो इंशाल्लाह मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा। अब इसके अंदर जो है वो हम इंजन ऑयल यूज़ करने लगे हैं, वो है टोयोटा पेट्रॉन इंजन ऑयल है। ठीक है जी, इस तरह का ये कैन है। 2050 जो है वो इसका ग्रेड है। इसका मोटाई यानी ऑयल कितना मोटा है, 20-50 20-50। ठीक है, इसका ऐसे ही है। और इसका जो API है वो है जनाब SL, जबकि इसके अंदर पहले जो इंजन ऑयल यूज़ हो रहा था वो था हेवोलिन 20-50, जो रेड कलर का इंजन ऑयल होता है ना, जबकि उसके ऊपर एक टैग मेंशन होता है फॉर ओल्डर इंजन प्रोटेक्शन, लेकिन उसका API SG होता है, इसका SL है। जैसे जैसे ABC आगे की जानब जा रही है, SL SN SP, वैसे वैसे समझ लें कि इंजन का API अच्छा है। जब इंजन ऑयल का API अच्छा होता है तो ये भी एक बड़ा अहम किरदार अदा करता है इंजन के अंदर। ठीक है, ऑयल दोनों देखें 20-50 हैं, लेकिन इसका जो API है वो उससे बहुत अच्छा है, वो SG था, ये SL API है। ठीक है जी, तो ये इंजन ऑयल हम इस गाड़ी के अंदर यूज़ कर रहे हैं इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से। एक तो इस गाड़ी का जो है वो इंजन का साउंड बहुत बेहतर होगा, गाड़ी की चलाई इंजन की बहुत एक जो है ना कि जान आ जाती है इंजन के अंदर, क्योंकि जब गाड़ी का इंजन कमज़ोर होता है ना, रिंग पिस्टन कमज़ोर होते हैं तो इंजन जो है वो मरा मरा सा होता है, बिल्कुल गाड़ी का पिकअप वगैरह नहीं होता। लेकिन ये काम करने से, इंजन फ्लश करने से जो है वो गाड़ी के अंदर एक हैरत अंगेज़ जो है वो एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एक जो है वो पिकअप आ जाता है, इंजन का साउंड बेहतर हो जाता है। क्योंकि लुब्रिकेशन सिस्टम जब बेहतर होगा, गाड़ी का इंजन ऑयल अच्छा होगा, इंजन ऑयल का API अच्छा होगा, तो जनाब ज़ाहिर है गाड़ी बिल्कुल अच्छी परफॉर्मेंस देगी। ठीक है, इंजन ऑयल कम करेगी लेकिन पहले से कम करेगी। अगर पहले 3000 पे 1 लीटर खा जाती थी तो अब ऐन मुमकिन है कि इंशाअल्लाह ताला जो है वो ये आधा लीटर जो है वो कम करेगी। ठीक है, तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।